हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त हरेंद्र। बात आज हम करेंगे इम्पोर्टेड वॉशिंग मशीन बिबकॉक के बारे में, जिसका मटेरियल है एमएस यानी लोहे का आएगा ये पूरा। और ये आराम से वॉशिंग मशीन पाइप में चढ़ जाएगा। ये आता है फुल्ली ऑटोमेटिक के लिए। तो ये रहा वॉशिंग मशीन का पाइप और ये डायरेक्ट की इसमें चढ़ जाएगा। प्राइस की हम बात करें तो नॉर्मल रिटेल शॉप में आपको 250 से 300 के बीच में मिलेगा, और अगर ऑनलाइन आप जाते हैं तो आपको 350 से 400 के बीच में मिल जाएगा। धन्यवाद।